Hello, my wonderful kids. Welcome to English written class. In this class today, we will do rhyming words of E sound. Okay, bachche? Yes, beta. Before written work of rhyming words of E sound, let's try to understand what are rhyming words. Rhyming words क्या होते हैं? The first sound keeps changing, but the second and third sound remains the same. Okay, you must read the last sounds together as one sound. Okay, आपको first देखो, see here are some rhyming words written in your book on page number 35. Rhyming words of E sound. Okay, आप इसको भी copy कर सकते हो, इन rhyming words को भी. ओके सी ब एन, आपको ई एन को टुगेदर पढ़ना है. एन, दीज आर द राइमिंग वर्ड्स ऑफ एन साउंड. ओके ओके बेटा, राइमिंग वर्ड्स आर द वर्ड्स दैट हैव सेम एंडिंग साउंड्स. फॉर एग्जांपल, जैसे ब एन बेन, ड एन डेन, ह एन हैन. ओके, राइमिंग वर्ड्स आर टू और मोर वर्ड्स विद द सेम और सिमिलर एंडिंग साउंड. इज इट क्लियर? ये देखो, अब दीज आर द एन साउंड वर्ड्स एंड दीज आर द ई टी एट साउंड वर्ड्स. ओके, तो फर्स्ट जो लेटर है वो चेंज हो रहा है सबका, एंड जो लास्ट के टू लेटर्स हैं वो सबके सेम हैं. ओके, द लास्ट टू लेटर्स वो सबके सेम हैं. जैसे दीज आर द एड साउंड वर्ड्स, बेड, फेड, लेड, रेड, वेड, एंड दीज आर द एल साउंड वर्ड्स. सबके लास्ट में एल है, बेल, फेल, वेल, येल. यस बेटा, दीज आर द एग वर्ड्स, ई जी एग, बेग, केग, लेग, पेग. ओके बेटा. यस माय डियर किड्स, लेट्स स्टार्ट आवर इंग्लिश वर्क राइमिंग वर्ड्स ऑफ ई साउंड. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डाउन डेट. Date is 16.8.2021 and write down the day, Monday, Monday. And on the very first line, write down the heading, rhyming words, rhyming, rhyming, then words, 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 of, off, e, sound, sound, sound. Okay, and this is your margin line, and write down 1 to 5 numbers. Okay beta? Yes beta. In front of number 1 here we will write e n n, small e, small n, n. Okay, e n n, and here put hyphen. और हमने अब एन की साउंड के जो वर्ड्स हैं, राइमिंग वर्ड्स हैं, वो लिखने हैं यहाँ पे. ओके, वी हैव टू राइट डाउन द राइमिंग वर्ड्स ऑफ एन. एन, दिस इज एन. तो व्हाट विल बी द राइमिंग साउंड्स ऑफ एन? यस, बेन. फर्स्ट वन इज बेन, कैपिटल बी, स्मॉल ई, स्मॉल एन, B E N, ban. Okay, the first letter must be capital, and here यहाँ पे आपको कॉमा लगाना है, कॉमा बनाना है. ओके, ban, कॉमा. नेक्स्ट वन इज den, yes, capital D, small e, small n, D E N, den, then कॉमा. then next is hen, capital H, yes, small e, small n, hen. Okay, और इसके और भी बहुत सारे n के बन सकते हैं, है ना? pen, men. आप कोई भी अपने n sound के जो rhyming words हैं n के, वो लिख सकते हो. but that must be meaningful, but that must be meaningful. You have to write meaningful words here. ओके, एन के हमने क्या राइमिंग वर्ड्स लिखे हैं? बेन, डेन एंड हेन. ओके, देखो सबके लास्ट में एन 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 आ रहा है ना. ब एन बेन, ड एन डेन, ह एन
hen. Okay, yes. The next is at. Number 2 ke aage, here we will write at. Small e, small t. Yes, cut on the small t, at. The word is at. Ab humne at ke rhyming words likhne hai. Here we have to write the rhyming words of at. Yes, you will tell me. Yes, yes, speak up. Yes, I know आप सबको rhyming words आते हैं. हमने कितनी बार reading करी है ना. We have done the dictation of e sound words. Yes, the first one is pet. Pet. P E T. Pet. Okay. Capital P, small e, small t. P E T. Pet. Comma. Number second is net. Net. Small n, small e, small t, net, no, at, net. Yes, very good. Next one is wet. Wet, capital W, small e, small t, W-E-T, wet, W at, wet. Yes. P at के क्या बनेंगे rhyming words? What will be the rhyming words of at? P at pet, N at net, W at wet, W at wet. Okay. The third is on number third, on number 3 write down ed ed. Small e, small d. Okay. And here put hyphen ed. Here we will write the rhyming words of ed. Ed. How we will write ed ka kya hoega? Bed, red, wed, fed. Hai na? Okay. So first we will write bed. Capital B, small e, then small d. B, ed, bed, comma. Next one is red. Capital R, small e, small d, r, ed, red, comma. Next one is wed. W, yes, small e, small d, wed, w, e, d, wed, w, e, d, wed. अब देखो, ed के rhyming words कौन-कौन से हैं, सबके last में ed, ed, ed. आया ना. ओके. सो ब एड बेड, र एड रेड, डब्ल्यू एड वेड. ओके. द नेक्स्ट इज नंबर 4 पे. हियर वी विल राइट एल. ई, स्मॉल ई, स्मॉल एल, स्मॉल एल, ई डबल एल एल, ई डबल एल एल, एल. एल का अब ये देखो, L जो है सबके लास्ट में E double L L वर्ड आना चाहिए. ओके. L, L साउंड आनी चाहिए. ओके. सो द फर्स्ट वन इज बेल. B, बेल होती है ना. ओके. B E double L, द पियन रिंग्स द बेल है ना. B E double L बेल, B L बेल. यस, कॉमा. नेक्स्ट इज fell. F E double L, fell. Okay, put cut on the capital F. Be careful, आप कई बार F लिखते हो तो आप cut नहीं डालते तो वो T हो जाता है बेटा. Okay, वो wrong हो जाएगा वैसे, but हम tell भी लिख सकते हैं. Fell, tell, है ना. Okay. Then next is comma. After fell, we will write well. W double, yes, single E, then L, then one more L. W E double L, well, जिसका मतलब कुआं होता है ना. बेल जो बजती है ना, डोर बेल होती है. एंड फेल होता है गिरना, है ना, और गिर जाना.
और वेल होता है कुआं, वेल कुआं. ओके, नेक्स्ट वन इज नंबर 5 इज एग, ई स्मॉल जी एग, ई स्मॉल जी एग. एंड व्हाट विल बी द राइमिंग वर्ड्स ऑफ एग, सो लेट्स राइट. इसके क्या होंगे राइमिंग वर्ड्स, बैग लेग पेग. ओके, बैग लेग पेग. सो फर्स्ट वी विल राइट बैग, फर्स्ट विल राइट बैग, कैपिटल बी स्मॉल ई स्मॉल जी. ओके, बैगिंग इज अ बैड हैबिट, है ना. ओके, बैग नंबर नेक्स्ट इस पे क्या लिखना है, लेग. बैग के बाद वी विल राइट लेग, कैपिटल एल स्मॉल ई स्मॉल जी, एल ई जी लेग. नेक्स्ट वन इज यहाँ पे कॉमा डालेंगे एंड पेग. ओके, कैपिटल पी स्मॉल ई स्मॉल जी पेग. ओके, पी ई जी पेग, पी ई जी पेग. यस बेटा, तो लेट्स रीड, हम एक बार फिर से रीड करते हैं. ओके, लेट्स रीड द राइमिंग वर्ड्स. अब हमने यस द फर्स्ट वन इज एन, द फर्स्ट वन इज एन, ई एन एन. एन के देखो ब एन बेन, ड एन डेन, ह एन हैन. सबके लास्ट में एन आ रहा है ना. ओके, सबकी साउंड सेम है, बन बेन डेन हैन. ओके ओके, नेक्स्ट वन इज एट, ई टी एट, पेट प एट पेट, न एट नेट, डब्ल्यू ई टी वेट. ओके, पेट नेट वेट. यस, थर्ड वन इज एड, ई डी एड, बेड ब एड बेड, र एड रेड, डब्ल्यू ई डी वेड, डब्ल्यू एड वेड, बेड red wed. okay, then the next is l, e double l, l देखो सभी के पीछे e double l, e double l, e double l. yes, so these are the rhyming words, है ना. the first is b l bell, f l fell, w l well, bell fell well. okay, now the fifth is egg, ई जी एग, बैग, बैग होता है भीख मांगना, बैग लेग लेग एंड पेग. देखो ब एग, सबके लास्ट में ई जी ई जी ई जी, है ना, बैग लेग एंड पेग. ओके, सो माई डियर स्टूडेंट्स, लर्न दीज राइमिंग वर्ड्स एंड राइट इट डाउन इन योर इंग्लिश नोटबुक. Okay, bye bye, bye bye, have a wonderful day.